तभी ये लड़की फेविकोल पी लेती है। उसके बाद कंपनी का मालिक कहता है, ये लो तुम्हारा 1 महीने का 20,000 रुपया है, एक बार गिन लो। तो तभी ये लड़की मुंह से फेविकोल निकाल के लगभग 8-500 के नोट को आपस में चिपका देता है और कहती है, बॉस ये तो 16,000 ही है। तभी ये कहता है, झूठ क्यों बोल रही, मैंने खुद 20,000 गिनकर मंगवाया था। तब ये कहता है, रुको मैं सिक्योरिटी को बुला रहा हूँ, वही गिनकर मेरे को दिया है। तभी ये सिक्योरिटी वाला जैसे ही गिनने के लिए जाता है, इसको फेविकोल महकने लगता है। तभी ये पैसा इस लड़की के सामने रखकर कहता है, सच्चाई तुम बताओगी या मैं बताऊं? रुक जा बेटा, वीडियो को ऊपर मत कर। जो भी इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करेगा उसकी दुख और कष्ट दूर होगा। तभी ये कहता है, सर इस लड़की ने 2 नोटों को आपस में चिपका दिया है, ये देखो। तभी कंपनी का मालिक कहता है, शर्म नहीं आ रही है, इतनी नीच हरकत करते हुए निकल जाओ, तुम्हारे जैसे लड़की के लिए कंपनी में कोई जगह नहीं है।